मोबाइल की जो आवाज़ होती है गाइस बहुत स्लो आती है जब हम वीडियो देखते हैं या फिर किसी से कॉल में बात करते हैं, ठीक है? अगर गाइस आपको इसको ठीक करना है तो गाइस मैं आपको एक सेटिंग बताऊँगा जिससे गाइस आपका जो वॉल्यूम रहेगा वो काफ़ी हाई हो जाएगा, ठीक है? आपको गाइस कोई सा भी ऐप्स डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं से आप प्ले स्टोर से भी आपको ऐप्स डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको एक सेटिंग ऑन कर लेनी है, जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, ठीक है? उसके लिए गाइस आपको क्या करना है वीडियो को लास्ट तक देखना है। एंड गाइस अगर आप वीडियो में पहली बार आए हो तो एक सब्सक्राइब एंड बेल आइकन जरूर दबा देना गाइस ताकि मेरी वीडियो आने वाली आप तक सबसे जल्दी पहुंचे। ठीक है। सो गाइस आपको क्या करना है, अब आपको गाइस जो सेटिंग वाला आइकन आपको दिखा करता है मोबाइल की सेटिंग, इसको गाइस कर लेना है अपने मोबाइल में ओपन। ठीक है। जैसे गाइस आप ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने आता है। ठीक है। एंड गाइस अब आपको क्या करना है, आपको गाइस सबसे नीचे आना है। एंड गाइस एक ऑप्शन यहाँ पे दिखा करता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। ठीक है। साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर जैसे क्लिक करोगे, ठीक है, सो गाइस आपके सामने अगेन कुछ इस तरीके का इंटरफेस सामने आता है। ठीक है। सो गाइस जैसे इस तरह का इंटरफेस सामने आता है, यहाँ पे गाइस एक ऑप्शन आपको दिखेगा वॉल्यूम का। यहाँ पे गाइस बहुत सारे ऑप्शन होते हैं जैसे रिंगटोन हो गया, नोटिफिकेशन साउंड हो गया। ठीक है। सो गाइस एक ऑप्शन यहाँ पे होता है वॉल्यूम का। ठीक है। यहाँ पे गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टैप कर लेना है। ठीक है। जैसे गाइस यहाँ पे टैप अप करोगे, सो गाइस अगेन आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। एंड गाइस अब आपको क्या करना है, आपको सबसे ऊपर देखो गाइस यहाँ पे 3 डॉट का निशान होता है। ठीक है। सबसे ऊपर आप राइट साइड गाइस एक 3 डॉट का निशान होता है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है, मीडियम वॉल्यूम लिमिट। ठीक है। सो गाइस आपको क्या करना है, मीडियम वॉल्यूम लिमिट के ऊपर क्लिक कर लेना है। एंड गाइस यहाँ पे आपका देखोगे कि यहाँ पे ऑफ होगा। ठीक है। मैंने गाइस ऑन करके रखा है क्योंकि मुझे भी प्रॉब्लम होती थी। सो गाइस मुझे ये सेटिंग ऑन करने के बाद मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। ठीक है। जैसे अभी आप देखोगे गाइस आपके मोबाइल में कुछ इस तरीके का होगा ऑफ। एंड गाइस इसे जैसे ही आप ऑन करोगे तो जो आपका वॉल्यूम रहेगा वो काफ़ी हाई हो जाएगा। एंड गाइस यहाँ से आप अपना कस्टम वॉल्यूम लिमिट बढ़ा भी सकते हो एंड डाउन भी कर सकते हो। ठीक है। सो गाइस यहाँ से आप अपना वॉल्यूम बढ़ा तेज़ भी कर सकते हो, लिमिट में भी ला सकते हो। ठीक है। सबसे आप यहाँ बीच में देखोगे एक लाइन जैसी लकीर जा रही है, इसे इससे गाइस आप अपना कस्टम वॉल्यूम जो होता है उसे आप बढ़ा सकते हो एंड घटा भी सकते हो। ठीक है। यहाँ पे गाइस आप सेट यूपीआई पिन भी लगा सकते हो, वॉल्यूम लिमिट पिन। अगर गाइस आपको कस्टम वॉल्यूम लिमिट में क्लिक जैसे करोगे, यहाँ से आप अपना वॉल्यूम जो होता है वो बढ़ा सकते हो, घटा सकते हो। ठीक है। जितना आपकी मर्ज़ी आप उतना कर सकते हो। सो गाइस बस वीडियो में इतना ही है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो गाइस तो सब्सक्राइब एंड लाइक कर देना और कमेंट करके बताना गाइस वीडियो आपको कैसी लगी। सो गाइस मैं अब मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।